ओके गाइस, लेट्स गो। आज LZD टूर्नामेंट ग्रुप क्वालिफायर्स ग्रुप ए वालों का DAY-3 मैच सेकंड होने को जा रहा है। और पिछला वाला मैच आई गेस GMD वालों ने चिकन निकाला। सो प्लेन पाथ है भाई, कैंप चार्ली टू पैराडाइज रिजॉर्ट। और टीमों ने जंप करना शुरू कर दिया अपने ड्रॉप लोकेशंस पे। एंड ATR वाले जाएंगे भाई कैंप चार्ली, और LE वालों का स्क्वाड जा रहा है आई गेस सपोर्ट गेम। एंड सभी अभी जा रहे हैं। अभी अर्ली फाइट देखने को नहीं मिल सकता। सो लेट्स सी। LE वाले के साथ कोई आ रहा है क्या? साथ कोई नहीं है। सो यहाँ पे टीम पॉइंट और टीम स्प्रिट्स का हमें अर्ली फाइट देखने को मिल सकता है। सो लेट्स वॉच देम। टीम पॉइंट here we go। दोनों टीम्स लूट कर रही हैं। आई गेस उनको पता है कि उनके साथ कोई स्क्वाड उतरा है। यब एन शक्तिमान के पास गन नहीं और उनके सामने एनिमी है। स्पॉट कर लिया शायद दोनों टीमों ने एक दूसरे को। लेट्स चेंज द पॉइंट ऑफ व्यू। टीम पॉइंट लेट्स गो। A60 ने यहाँ पे सोल्जर का किल को नॉक फिनिश कर दिया है। एक मिनट गैस, फैनिटी मोड ऑन करना पड़ेगा। इनका फाइट हो रहा है अभी। ये लोग है भाई। ओपी स्प्रे बाय SRF ब्रीजी। पापा रंजीत को नॉक किया है यहाँ पे। और यहाँ पे ओल्डमैन ने ट्रेड निकाला। स्प्रे कनेक्ट नहीं हो पाया और नॉक बाय ओल्डमैन। बहुत ही अच्छी कोशिश बट एम। और इन्हें मुनिस ने फिनिश कर दिया। आई गेस यहाँ पे 3 टीम है। यहाँ पे ओल्डमैन पुश करते हैं उनको। यहाँ पे 3 टीम है गाइस। मुनिस अलग टीम है। आई गेस शायद ओल्डमैन को पता नहीं होगा कि वो दूसरा बंदा भी है। शायद मुझे लगता तो नहीं है। मुनिस को स्पॉटेड है शायद ओल्डमैन। पापा रंजीत को भी वो लोग भी आगे क्लोजिंग कर रहे हैं। A60 यहाँ पे लेफ्ट साइड से देखते हुए नॉक फिनिश। ओपी आई गेस मुनिस है यहाँ पे। मुनिस को नॉक कर देंगे। मुनिस को टीम इन्हीं के साथ है यार। मुनिस सॉरी गाइस। और कोई नहीं है यहाँ पे। नन ने खबीब को नॉक कर दिया है यहाँ पे। पॉइंट को भी नॉक कर दिया है यहाँ पे। रियाज को भी नॉक कर दिया है स्नूक के द्वारा। टीम स्पिरिट्स एक स्ट्रॉन्ग स्टार्ट करते हुए यहाँ पे आई गेस उनका भी टीम स्नूक ने URS को कर दिया है फिनिश। आई गेस टीम स्पिरिट्स का भी 2 बचा हुआ है। पुश करना चाहिए शक्तिमान को। उनके 2 नॉक है। यहाँ पे फॉल बैक किया शक्तिमान ने। उनको नहीं मिल पाया। फटफट यहाँ पे लगता है LE वालों का एक ही प्लेयर आया है। टीम जैक ने फेट वालों को नॉक किया। सो लेट्स वॉच देम। फेथ इजाकी नॉक फिनिश भी हो गए वो जैक। नर्ड ने नॉक किया फैम्ब्रो को।
स्पॉट नहीं कर पाए वो इनको, और फिनिश भी हो जाएंगे। अब बचते हैं यूनिकॉर्न अकेले। और ये कहाँ है भाई? यूनिकॉर्न है भाई अलग ही दुनिया में भाई। सो एले वालों ने कर लिया है बूट कैंप क्लियर। और ईटीआर वाला क्या है? ईटीआर वाले कर रहे हैं भाई अभी लूट रहे हैं अपना कैंप वाले लूट के वो आगे को प्रवेश कर रहे हैं, केव की तरफ जा रहे हैं। ईटीआर वाइट पहुंच गए हैं रोजर्स की तरफ। ईटीआर वाइट तो आगे रोजर्स वालों का स्क्वाड है, फैमिली फाइट देखने को मिल सकता है शायद। यहाँ पे एक एयर ड्रॉप भी पड़ा हुआ है, नीचे है लगता है। रोजर्स का स्क्वाड वाले नीचे हैं, केव के अंदर है शायद। रोजर्स 2 ही बचा है इनका। नहीं वो फॉल बैक कर रहे हैं पीछे, उन्होंने शायद देख लिया था ईटीआर वाला। और आगे उनका कोई नहीं है, नन वाले शायद, मैंने सोचा आगे। ईटीआर वाहिद को स्पॉट कर लिया है रोजर्स भुट्टू ने। फैनेटिक फॉर्म ने कर दिया यहाँ पे तुकयान रजा को नॉक। ये हमारे एलजीडी का गर्ल स्क्वाड है, 2 ओपी खेलती है यहाँ पे। फैनेटिक फॉर्म बहुत ही अच्छा प्लेयर, इनका 1v1 बहुत ही ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग है। आई गेस रजा को तो रिवाइव नहीं मिलेगा यार। रजा इनकी बाकी प्लेयर्स कहाँ पे? और यहाँ पे रॉजर्स वालों ने कर दिया है नॉक, और बुट्टू भी ट्रेड में आ गए हैं। F3 को रेफ देने जा रहे हैं। और यहाँ पे NMD नन और हंटर हैं आगे उनके। और तुकयान रजा फिनिश हो गए यहाँ पे। शायद हंटर को स्पॉट हो जाएंगे, उनको अच्छा सा विजन मिल रहा होगा ऊपर से। लेट्स स्पेक्टेट हंटर। 2 मैन स्क्वाड है भी। इनको यहाँ से विजन मिल जाएगा आई गेस। ओपी नॉक यहाँ पे MU3 के द्वारा फिनिश भी कर देंगे आई गेस। टैप बहुत बड़ी हल्का सा नीचे और ये फिनिश कर दिया है MU3 ने। ओपी स्प्रे। अब बचते हैं अकेले। और यहाँ पे ईटीआर वाले भी आ गए हैं शायद आई गेस। आगे ईटीआर वाले भी आ गए क्लोजिंग करते हुए। यहाँ पे गन शॉट आया होगा उनको। लेट्स सी। क्लोजिंग करते हुए यहाँ पे ईटीआर वाहिद MU3 बिल्कुल ऊपर स्पॉट कर लिया। और यहाँ पे नॉक बाय वाहिद ओपी। एंड से बचते हैं हंटर अकेले। एंड फिनिश बाय बीस्ट। फुल पुश हो रहा है ईटीआर वालों का आगे की तरफ। और शायद उन्होंने फॉल बैक कर दिया है। फॉल बैक ही किया होगा। MD हंटर ने फॉल बैक कर रहे हैं यहाँ पे, पोजीशन लाने की कोशिश। बहुत ही अच्छा चॉइस है यहाँ पे हंटर। उन्होंने सोचा होगा भाई ईटीआर वालों से पंगा नहीं लेना है। GMD वाले पे कहाँ पे? GMD वाले एज पे हैं, वो जोन में आने की कोशिश करें। आगे उनके हैं SSG 7 गोटेन वालों का स्क्वाड। इसको बार लुटेरा वो भी जोन में जाने की कोशिश कर रहे हैं। आई थिंक यहाँ पे हमें फाइट देखने को मिल सकता है।
ऑलरेडी मैक्स ने कर दिया है तोकयान हसी को नॉक। आई गेस जीएमडी वालों ने स्पॉट कर लिया है इस G7 वालों को। हीरो ने ड्रैगन मास्टर को कर लिया नॉक, सो लेट्स स्पेक्टेट देम। हाँ, इन्होंने वाइप कर लिया शायद। बहुत ही अच्छा रिफ्लेक्स है मर्सी के द्वारा, और जेएमडी वैंग ने कर दिया जमंडा को नॉक। सो लेट्स सी द पुश। नेट निकाल रहे हैं यहाँ पे मर्सी, स्पॉटेड है उनका ट्रेड नेट आता हुआ, लेकिन वॉल के इस तरफ गया। सो लेट्स सी ये नेट फटेगा नहीं फटा, फुल पुश आ रहा है यहाँ पे जेएमडी का दिया नॉक, एंड गोकू ने ट्रेड निकाला यहाँ पे स्कोबर का। वाइप कर दिया जीएमडी वालों ने। ओपी पुश यहाँ पे जीएमडी वालों ने ओपी खेलते हुए ये लोग ओपी। लेट्स सी इनके कितने किल हो गए, टीम किल हो गए इनके 4, और अभी जाएंगे ये आराम से लूटेंगे, फिर जोन में जाएंगे। जोन शिफ्ट कर रहे हैं भाई, पाइन साइड बहुत कट रहा है जोन नीचे की तरफ। सारे प्लेयर्स अभी जोन में आने की कोशिश करेंगे। एटीआर वाले भी नहीं है अभी, एफएसएन वाले भी जोन में नहीं है, बड वाले भी जोन में नहीं है अभी। टीम पॉइंट और द स्प्रिट्स ये है अभी जोन में, सभी जोन में रोटेशन मार रहे हैं। मुख्तार मैक हो गए हैं प्ले जोन से फिनिश, लेजेंड भी हो गए प्ले जोन। इनको फाइट चल रहा है क्या भाई? रियाज सी बचे हुए यहाँ पे अकेले जोन से फिनिश हुए, और इनके सामने है भाई टीम नंबर 23 एफएसएन वाले। सी नेड आया लेकिन कनेक्ट नहीं हो पाया नेट। जेरी को कर ली स्पॉट, रियाज ने स्प्रे करने की कोशिश, और ये ओपी नेड बाई एफएसएन नड। और यहाँ पे हो रहा है भाई टीम नूब है हम का स्क्वाड फिनिश। टीम जैक ने कर दिया है एचएमडी हंडर को फिनिश। वो लास्ट मैन स्टैंडिंग थे अपनी टीम के। तो कुयान अब्बास भी हो गए हैं फिनिश पे जोन से। और यहाँ पे देखें तो मैट्रिक्स एली की तरफ से शायद अकेले आए हुए हैं। मैट्रिक्स हाँ वो अकेले आए हुए हैं आज। एक छोटा सा कंपाउंड होल्ड किया है मैट्रिक्स ने, और उनके सामने टीम जैक वालों का टीम और अप्रोच करते हो उनकी तरफ। कर लिया सन ने जैक को, और नॉक बहुत ही बेहतरीन नॉक यहाँ पे मैट्रिक्स के द्वारा। दूसरे प्लेयर को भी शायद आगे स्पॉट कर लिया उसने। Let's change the point of view. चेक हो गया रिवाइव। और पे द ग्रूट ने कर दिया बेनजीर को नॉक। So let's spectate them. मैट्रिक्स ने कर दिया यहाँ पे, इसका नाम क्या लिखा है यार, आइस एक्स कुछ लिखा है पता नहीं। रिवाइव मिल जाएगा बट उनको लगता है इनको पता नहीं कि आगे एक ही बंदा है, सो ये लोग भी पुश नहीं कर रहे, होल्ड किया हुआ है इन्होंने। रुचि ने कर दिया द डूम गाय को नॉक और फिनिश। और रेफ मिल रहा होगा शायद, रेफ हो चुके हैं मैनेजर। और आगे द बचते हैं द स्कूबी, द ग्रूड एंड द ओल्पा। रुचि अकेले राइट साइड से फ्लैंक किया हुआ है उन्होंने,
ओल्पा स्पोर्ट है और नेट खींचा है इन्होंने, कैंसिल कर दिया। लेट्स सी, एलजेडी मैक्स यहाँ पे अलग पोजीशन होल्ड किया हुआ है इन्होंने, स्काउट कर रहे हैं। ग्रूट ने बेनज़ीर को फिर से कर दिया है नॉक। और पीछे से जीएमडी वालों का थर्ड पार्टी हो रहा है। जीएमडी और यहाँ पे खबीब ने एटीआर फयाज को कर लिया है नॉक। एटीआर वाई ने कर लिया है मेरे से। ये फाइट के बाद देखेंगे यार, दोनों फाइट कवर नहीं हो रहे। अच्छा, परवेज एज को रिवाइव कर रहे हैं। टीआरएस 20 को भी कर दिया है खबीब ने नॉक। एक एचपी पे है परवेज एज। और पीछे से इनको आता है ओल्मेन का थर्ड पार्टी खबीब को। तो गाइस यहाँ पे हमें अच्छा खासा फाइट देखने को मिल सकता है। परवेज सेज को रिवाइव किया उन्होंने, हेल्प भी बढ़ लिया हमें। सो अभी एटीआर टीम पॉइंट एंड टीम ओल्मेन वालों का टीम है। सो देखते हैं अभी दोनों सिर्फ ओल्मेन का स्क्वाड जोन में, एटीआर वालों को जोन में जाना होगा और पॉइंट वालों को भी जाना होगा। और यहाँ पे वाइट कर रहे हैं भाई फ्लैंक नीचे से। ये स्पॉटेड नहीं है टीम पीछे। और ये एटीआर कर रहे हैं भाई आगे को। टीआर फायर से रियाज को नॉक कर लिया है और टीआर ने फिनिश। अकेले बचते हैं और कर दिया जायक को भी फिनिश। सो गाइस टीम पॉइंट होती है एलिमिनेट। अब बचता है ओल्डमैन और एटीआर वालों को स्क्वाड। एटीआर वालों को जोन जाना होगा अभी। और पीछे से आ रही टीम जैग वालों का स्क्वाड। ओल्डमैन वाले इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं। यस, यहाँ पे निंजा ने कर दिया है पॉइंट जैग को नॉक। ओल्डमैन ने परवेज सेज को कर लिया स्पॉट। लास्ट मैच में टीम जैग ही बचते हैं अकेले। अब ये जोन में जाने की कोशिश फायज, लेकिन उनको पता नहीं कि आगे एली का और एलिन ने नॉक फिनिश कर दिया बीस्ट को। सो अब बचते हैं। अब ओल्डमैन कर रहे हैं आगे को पुश और फायर स्पॉटेड एक स्प्रे कनेक्ट हुआ यहाँ पे और ओल्डमैन ने कर दिया फायर। अब एटीआर वालों को बचता है भाई परवेज सेज और वाहिद। और जोन में आ चुके हैं वाहिद और परवेज सेज राइट साइड से। और ये जोन फिर से शिफ्ट हुआ। आई गेस दोनों टीमों को जोन जाना होगा। और कर दिया रोजर्स का स्पॉट यहाँ पे वाहिद ने। और ये ओपी स्प्रे बाय बुट्टू फिनिश कर दिया यहाँ पे वाहिद को। अब बचते हैं भाई एटीआर वालों का परवेज सेज ही अकेला। ओल्डमैन ने कर दिया चिरू को नॉक और फैनेटिक फॉर्म ने कर दिया यहाँ पे ओल्डमैन को नॉक। बहुत ही अच्छा ट्रेड निकाला यहाँ पे फैनेटिक ने। एक नीट नीचे पे ऊपर से उनसे स्प्रे पड़ा पप्पा और ये फिनिश भी हो गए। सो अब बचता है भाई एलजेडी मैक्स। पापा रंजी ने कर दिया चिरो को भी फिनिश। ओपी परफॉर्मेंस भाई ओल्डमैन की टीम ने भाई ओपी खेला भैया। उसके 6 किले अकेले ओल्डमैन का और पापा रंजीत का 2 और इफ्ती और मुनिस का 1-1। एलजेडी मैक्स को शायद सपोर्ट कर लिया इन्होंने।
जोन में जा रहे हैं एली ओल्डमैन, शायद जोन प्रेफर करेंगे। नहीं एलजेडी मैक्स फिनिश नहीं बचा हुआ है वो अभी। टीटीपी ले रहे हैं। जीएमडी आगे, इनकी जीएमडी का स्कोर है पीछे एले वालों का। पर भी सेज अकेले बचते हुए जोन की तरफ अप्रोच कर रहे हैं। आगे उनके हैं एफएसएन वालों का स्क्वाड। सारी टीम जोन की तरफ अप्रोच कर रहे हैं। अभी सिर्फ एफएसएन वाले हैं इसको जोन में, अभी सिर्फ एफएसएन वालों का स्क्वाड है। डी वैंग ने कर दिया एली ओल्डमैन को स्पॉट। एली ओल्डमैन ऊपर की साइड को स्मोक कर रहे हैं कि जो लोग जोन में जाना चाहते हैं। जीएमडी वाले तो जोन में भी, और जीएमडी गोकू एंड मर्सी का फ्लैंग यहाँ पे बहुत ही अच्छा नेट कर रहे हैं वो। और नीचे एलजेडी मैक्स भी बचे हुए हैं पत्थर के पीछे। वो तो हील बैटल करेंगे आई गेस। इनके जस्ट अपोजिट एफएसएन वालों का स्क्वाड है। फाइनल जोन की तरफ बढ़ते हुए यहाँ पे एफएसएन वाले स्पॉट हो गए शायद ओल्डमैन को। वैंक और एलजेडी मैक्स स्पॉट होकर फिनिश कर दिया। तो एलजेडी फीमेल वालों का स्क्वाड यहाँ पे होता है एलिमिनेट। जीएमडी निंजा और यहाँ पे एटीआर पर भी सेज बचे हुए हैं। अभी भी वो जोन की तरफ अप्रोच कर रहे हैं धीरे धीरे। गोकू ने सोल नीरा को कर लिया है नॉक। जीएमडी वालों को एली वालों से भी बच के रहना होगा। अगर जीएमडी को कर दिया है नॉक और निंजा को भी कर दिया है नॉक। और यहाँ पे ओल्डमैन भी थोड़ा फिनिश होते हुए पर और ओल्डमैन ने कर दिया एफएसएन नर्ड को भी फिनिश। एफसी ने कर दिया जीएमडी मर्सी को नॉक। यहाँ पे उनको भी जोन में आना होगा शायद। ने कर दिया है फिनिश। बैंक को भी कर दिया है फिनिश। यहाँ पे ओल्डमैन ने ओपी खेल रहे भाई। आज ओल्डमैन खेल रहे भाई ओपी। और ये एली वालों ने ओल्डमैन वाले के स्क्वाड ने चिकन डिनर लिया है। ओपी परफॉर्मेंस बाय एली ओल्डमैन। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट मैच में। अब